हेलो, खुशामदीद। वेलकम टू माय चैनल। आज की रेसिपी है फ़िश फ्राई, जो बहुत ही टेस्टी लगता है। मेरे हस्बैंड को तो बहुत पसंद है। यहाँ पे मैंने रेहू फ़िश लिया है, जो कि फ्रोज़न नहीं है, ये लाइव था। उसको हम लोगों ने कट कराया और मैंने फ़िश को अच्छे से क्लीन कर वॉश कर लिया है। अब इसमें मैं नमक मिलाऊंगी 1.5 टीस्पून, जिंजर गार्लिक पेस्ट 1.5 टीस्पून एंड चिली पेस्ट 1 टीस्पून। अब इसमें नींबू का रस मिलाएंगे 1.5 टीस्पून और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे मसालों के, ताकि अच्छे से फिश में सारे मसाले कोट हो जाएं। अब हम लोग इसमें 1.5 टीस्पून हल्दी पाउडर या टर्मरिक पाउडर, 1 टेबल स्पून लाल मिर्चों का पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर एंड 1/4 टेबल स्पून ब्लैक पेपर या काली मिर्चों का पाउडर डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। सारे स्पाइसेस को मिक्स कर दें स्पून से या हाथ से। आई थिंक हाथ से अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसलिए मैंने स्पून छोड़ दिया और हाथ से मिक्स कर रही हूँ, ताकि मसाला हर पीस में अच्छे से लग जाए। कढ़ाई या सस्पेन लेंगे और उसमें 4 से 5 चम्मच तेल डालेंगे। यहाँ पे मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। हमारे फ़िश को मैरिनेट हुए 1 घंटा हो गया है और अब हम इसमें क्रश्ड कोरिएंडर सीड या धनिया सीड जो है उसमें डाल के मिक्स करेंगे। और इस तरफ हमारा तेल भी गर्म हो गया है। अब हम लोग इसमें हाफ टेबल स्पून मेथी दाना या फेनिग्रीक सीड डालेंगे। चूल्हा हमारा मीडियम हीट पे है। कोरिएंडर सीड्स का फ्लेवर फ़िश फ्राई में बहुत अच्छा लगता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तेल हमारा मीडियम हीट पे है और उसको 1 बाय 1 करके डालेंगे। मैं यहाँ एक बार में 3 पीसेस डाल रही हूँ, ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए। तीन से 4 मिनट हो गए हैं। अब इसको हम लोग पलट देंगे। देखिए क्या खूबसूरत कलर आया है। सबको अच्छे से पलट देंगे और इस तरफ भी अच्छे से पकाएंगे। ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है। मैरिनेशन के बाद तो ये मतलब 10 मिनट में रेडी हो जाता है, फ्राई हो जाता है। अब हमारा फिश फुल्ली फ्राई हो गया है। अब इसे बाहर निकालेंगे, या तो पेपर टॉवल पे निकाल लें या ऐसे मैं ऐसे ही निकाल रही हूँ। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये। इस तरह हम लोग सेकेंड बैच भी फिश इसमें डाल देंगे और डालकर वैसे ही फ्राई कर लेंगे। सेकेंड बैच भी हमारा अच्छे से फ्राई हो रहा है।
ये भी फ्राई हो गया, इसे हम दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे। अब हमारा फिश रेडी हो गया है और इसे हम लोग गार्निश करेंगे प्याज और धनिया पत्ती से और टेस्टी फिश को टेस्ट करेंगे। बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।